हेलो फ्रेंज तो आजे आपने भाखरी पीजा बनावीश्यू जे हेल्धी पाण छे आने तम्हें बाळकोने नास्तामा पणा पीशकोचो खुब जडब थी पन बनी जाई छे तो कई रिते पीजा बनावा छे ए माटे नी रेसीपी जोवा माटे तमारे वीडियो ने स्किप करिया हीज भाखर जोवानों छे दे ए पहलला जो तम्हे चैनल ने सब्सक्राइब नथी करी तो चैनल ने सब्सक्राइब करी अमनी अंदर आपने कोई बैकिग सोडा बैकिग पावडर नो यूज न थी करवानों करनके आप यात पड़ी पीजा बनाविए छे then एना माटे पाणी नाखी आने आपड़े जे रितनो भाखरी नो लोट बनाविये छिए एज रिते बांधी लेश आ पीज़ा तमे बालकोने नाश्तामा पणा पीशको छू कारण के आमनी अंदर मेंदानो यूज नती थायेलो तो आपड़ो लोट बन्धाई गयो छे तो आपड़े आरिते ज लोट बांधवानो छे हवे लोटने पांथी 10 मिनिट माटे रेश्ट पर्मुकी देवानो छे ने त्यां सुधी माँ आपड़े आपड़े वैजिस कट करी लेशो तो आपड़ो लोट छे 15 मिनिट माटे रेश्ट थाई गयो छे तो सौथे पेलला आपड़े M नी भाखरी बनावी लेशु तो ए माटे में नानी साइज नू लुगो लिधेलु छे अनि M नी आपड़े भाखरी बनावी छे आपड़ो बनावानी मेडियम साइज नीच आपने भाखरी वणे लईशु मेडियियम साइज निच आपने भाखरी वणे लाइशू आपनी भाखरी वणाई जे तियार बाद फोक नीमद भी पिजा taćों करती दे वानू छी आपनग कि आपने भाखरी são pénिदे फूल वाने sellers कॉल ना he तो भाकरी जारे पण आपने सेखिये त्यारे मिडियम फ्लेम परत सेखिशू, तो आरी ते बे वखत बन्ने साइड सेखिए लेशू, और पाछलनी साइड आपने थोडु तेल लगावी देशू, जेना ते आपना पीजा एकदम सरस क्रेस्पी थाई जे बाहार आपने मोले जेवाज, तो तेल लगावी और फरी थी आपने साइड चेंज करी देशू, जे आगलनी साइड छे एना उपर आपने बद्धा मसाला आओ मुखी शू, तो हुए आप आटुक पर आपने सवते पेल्ला पीजा नो सोस लगावी देए, तो पीजा नो सोस काई रिते बनाव यह अणि रेशी पीपी पर में मारी चैनल पर आपी छे, अने अहीं आपने इंस्टन पीजा सोस बनावी थी, तो आपने जे कैचप छे एमनी अंदर जमें ओरेगान और चिले फ्लेक्स नाखी अने पीजा सोस बनावी लिदेलो छे, तो पीजा सोस ने आपने बराबर रित स्प्रेड करी देष्व 되는 ये वो खिलकी करें देवा नीके त्यार वाद करला क्यों बेंद्裁का जहें रागर नेचें, भीande मेर्व ख़ें फाटक करें घोडारें ही आपने धार स्वरीं, म्य मेर्व खें Lee કાંદા પણ મુકી દેએ અને ત્યારબાદ આપણે ઉપર થી થોળુ ચિલી ફલેક્સ અને ઓરેગાનો પણ સ્પરીંકલ શકો છોં ત્યારબા એમના ઉપર ધાકણ ઠાકી અને આપણે લગભગ પંદર થી ફીસ મીનીટ માટે એકદમ ધીમા ફલેમ